तुम तेरे जैसे कोई नहीं है छाल हिंदुस्तान में। छाली बेटा मायरा मायरा हटा दे ना, ये धकेल ये बाबा धकेल। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल कॉमेडी वर्ल्ड MR। तो अभी जाना है मुझे डॉक्टर के पास दिखाने मायरा को, क्योंकि इसकी तब देख रहे हो आवाज देख रहे हो आप, आवाज देखो आप, क्या हुआ? अच्छा क्या हुआ? अच्छा ठीक है बच्चा, ठीक है। अच्छा ये लो कैमरा। मायरा को जल्दी से कपड़े पहना दें क्योंकि डॉक्टर अभी उठ जाएगा। और पंपी चले, चलिए तब से तो हम आपको बोल रहे हैं। और हम लोग शूट करके आके बहुत ज़्यादा थक गए, लेकिन आप कोई अच्छा डॉक्टर आपके नज़र में है तो प्लीज़ सजेस्ट करो मायरा के लिए यार। अरे उनसे पता है जो हम दिखाए कोलकाता वाला डॉक्टर, उनसे अच्छा डॉक्टर नहीं, जमुई का भी डॉक्टर बहुत अच्छा है, बट किसी पता नहीं 1 महीने से ठीक ही नहीं हो रही है यार, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है। ये भी होता है बाबू, दांत आ रहा है, उतना गड़बड़ाने से नहीं। हाँ तो 1 महीने से उल्टी करेगी क्या? दांत आने से मेडिकल का क्या? उल्टी मम्मी को पूछे, मम्मी बोलते लैट्रिन से दांत आता है। ये कोई सवाल ही नहीं होता है भाई। तुम मम्मी आपने बोलते हैं मम्मी की दांत आता तो मच्छी लैट्रिन क्यों घूम होता रहा है, किसी का उल्टी भी होता है। इतना होगा 1 महीने से हुई माँ, एकदम ढिक्का एकदम बस निकला था। ऊपर का 2 दांत, नीचे का 2 दांत, बस उसके बाद तो और नहीं होता है। तो ये जा रही है तो ब्लॉगिंग कर रहा है, तो हम ब्लॉगिंग करें, तुम तो बोलियो चेंज करोगी अभी। तो चलिए। क्या मम्पी, कुछ नहीं मिलता है सीधे। अरे यहाँ पे ना टॉयलेट कर दी। तो ठीक है, पता नहीं चल रहा है ना, चलो ना, सूख जाएगा बाइक में। देखा था मायकरा स्टाइल मार रही है, रील्स बनाने के टाइम में कैसे बना ली। हमार बेटी के लिए का बच्चा कोजो गला बाबू बाबू बटन खुला है तुम बच्चा मेरा बटन खुला है। मारा हाय कर दो बेटा, हाय कर दो एक बार बेटा। उतार क्लोज योर आईज, क्लोज योर आईज, क्लोज योर आईज, क्लोज योर आईज। तो अभी इसका मूड ठीक नहीं, इसका तबीयत ठीक होता है तभी ये खेलती है। तो फिलहाल के लिए हमें जाना है डॉक्टर के पास। तो डॉक्टर क्या बोलता है नहीं बोलता है वो मैं आपको डॉक्टर के पास जाके बताता हूँ। तो चलिए वीडियोस पे बने रहिएगा। और गाइज आप लोग लास्ट तक देखो यार, आप लोग देखते नहीं हो, स्किप करते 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 लास्ट में देखते हो, है ना। अब ये क्या कर रही हो, रिमूव कर रही हो? भाई तेल से कौन रिमूव करता है जी? ये तेल से कौन रिमूव करता है? अरे मेरा मेकअप रिमूव खत्म हो गया। अरे पूछ लिए। देख लो, देख रहे हो? अभी पैसा संभालना है, उधर तेल से कम सड़े। गजब है यार, क्या बट छोड़ दो मत, लिपस्टिक लग गया बहुत मस्त। तो डॉक्टर ऐसे जाओगी, सूखा सूखा जाओगी? हल्का है, हल्का लेकिन। हाँ तो ऐसे लगेगा, लग रहा है कि आधा लेकिन हम कर लेते हैं। भाई डॉक्टर के पास भी जाएगी तो चलो ठीक है, मेकअप रिमूव करना। डॉक्टर तुमको ही बोला है कि स्किन पे इफेक्ट पड़ेगा, मेकअप रिमूव करके जाओ ना ना। मेकअप नहीं के बस लिपस्टिक और आई मेकअप किया, स्किन में कुछ नहीं लगा। हाँ बट आके फेस वॉश पे पानी मार लेना, ठीक है? वो थोड़ा सा भींगा रहेगा तो अच्छा रहेगा। हाँ फेस वॉश आके कर लेना। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करके पहले मायरा को दिखाते हैं, क्योंकि यार बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। इतना आप वोमिटिंग करते हुए देखोगे ना आपको समझ में आएगा। क्या मम्मी, हम लोग देखे हैं तो हम डेली तो मेरा आदत सा हो गया बस। डेली आप समझ नहीं सकते हो, इतना खाती है, वोमिट करती है। पता नहीं, ये लोग कह रहे हैं दांत आने पे ऐसा हो रहा है, लेकिन मेरा मानना है, और डॉक्टर भी मेरे को एक बार बोला था कि मेडिकल से दांत आने का क्या मतलब संबंध है। तो आप लोग कमेंट करके बताओ, दांत आने पे ऐसा हो गया? रेडी नहीं चले, यही होता है लाइट का इफेक्ट। मतलब हम गंदी लग रहा है ना अभी। और क्या, कौन सा चीज? तो पैंट पहना उसको। ऐसे लेके देवे। देखिए मम्मी पैंट पहनाने दी थे, एक को काम नहीं करेगी। पहले पूछ लेते ना रे डॉक्टर बात बैठा नंबर हाँ। दे दी तो पूछ ले। तो फाइनली हम लोग आ गए हैं डॉक्टर के पास, और हमारी बेबी का ये गंदा आदत है मुंह पे उंगली लेने का। हम बोले हैं कि आप लोग बताओ कि कोई टिप्स बताओ ताकि वो ये वाला आदत छूटे। मुंह में उंगली ना ले, है ना। और अभी मैं जा रहा हूँ लिखवाने के लिए, तो तब तक मम्मी कंटिन्यू करेंगे। आते आते मतलब सेफ्टी भी नहीं खुल जाता। मामा क्या हुआ, एक बार सुना दो, तुम कितना भारी आवाज में बात कर रही हो। मामा हम डांटेंगे,
बहुत जिद्दी है, बहुत ज़्यादा जिद्दी है ये मुँह जो देख रहे हो ना आप लोग, इनोसेंट वाला। देखो देखो, जो हम लोग कोलकाता में डॉक्टर दिखाए थे ना, उनको फ़ोन किए थे आज, तो बोल रहे कि आप लोग अभी कहाँ पे रहे। तो हम लोग बोले अभी हम लोग बिहार आ गए। तो उन्होंने बोल रहे कि तो अभी एक काम कीजिए, आप लोग बिहार वाला डॉक्टर से ही दिखाओ, जब यहाँ पे शिफ्ट हो जाओगे तब ये डॉक्टर कंटिन्यू करना है यहाँ पे, क्योंकि ऐसा नहीं होता, इतना दूर से जाना भी पॉसिबल नहीं होता है हमेशा। और हम लोग और कब शिफ्ट होंगे बाबू कोलकाता? अभी टाइम है, अभी 5-6 महीना टाइम है। चलो हमारा नंबर आ गया, पहले डॉक्टर से मिल लेते हैं, क्या बोलता है क्या नहीं बोलता है पूछते हैं, ठीक है। तो फाइनली मायरा को मैंने दिखा लिया है डॉक्टर से, डॉक्टर ने दवाई दिया है और बोला है ठीक हो जाएगी, कफ हो गया है ज़्यादा, है ना बच्चा, कफ हो गया ना आपको, और वापस घर जाएंगे अभी हम लोग, फिर मस्ती करेंगे, है ना, करेंगे ना। तो घर जाके मैं बताऊँगा क्या डॉक्टर बोला क्या नहीं बोला, ठीक है बाबू। फेस उधर कर लो। तो अभी मायरा को भाप लगने वाला है, क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा हो गया, जब वोमिट कर रही है तो बहुत कफ टाइप का कर रही है। देख सकते हो रिलैक्स फील हो रहा ना, रिलैक्स फील हो रहा ना। तो डॉक्टर के पास से आ गए, डॉक्टर क्या बोला मम पे? डॉक्टर बोला वेदर चेंज की वजह से हुआ। बट 1 महीना वेदर चेंज, बच्चा है तो क्या 1 महीना से वोमिट कर रही है। हमने डॉक्टर को भी बोला, बट टीका उका भी बोल रहा है लगाए हो कि नहीं, बट सर्दी खत्म होगा तभी तो टीका लगा सकते। देखो इसकी आंखें देखो यार, कैसे एकदम ये हो गया। क्या बाबू, कौन ऐसे करके गया आप ही ना? तो हम तो तुरंत बोले जल्दी जल्दी डॉक्टर के पास जाओ, तो हम चले गए। तो गाइस ब्लॉग को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, बस यहीं पे ख़त्म करते हैं, क्योंकि अभी मायरा को दवाई देना है, मम्मी को समझाना है दवाई पूरा कैसे क्या खाना है नहीं खाना है। अगर आप लोगों के पास कुछ ऐसा सजेशन हो तो प्लीज़ आप लोग कमेंट में बताना, और क्यों ऐसा हो रहा है। आप में से बहुत सारे डॉक्टर भी हैं और मैं यहाँ पे डॉक्टर से कंसल्ट भी कर रहा हूँ, तो बेस्ट ऑप्शन जो रहेगा वो हम करेंगे मायरा के लिए। तो फ़िलहाल आप देखो बेचारे कितनी सुस्त होगी, मैं दिखाता हूँ। ये देखो माँ बेटी का प्यार देखो, हाँ बच्चा एकदम प्यार खा रही है लड़की। मम्पी सबसे प्यार खाती है, नहीं मम्पी सबसे प्यार खाती हो तुम सिर्फ। तो मेरी बिटिया रानी बहुत ज़्यादा सुस्त हो गई है, बहुत ज़्यादा सुस्त हो गई है यार। आप लोग बताओ कुछ ऐसा घरेलू नुस्खा भी बताओ जिससे करके मायरा का वोमिटिंग, क्योंकि कुछ भी खिला रहा है मायरा को। अगर मम्पी सुबह कुछ दूध दे रही है तो कुछ देर के बाद वो ढिक्का कहते हैं ना उसको, वो ऐसा लग रहा है कि पनीर उल्टी कर रही है, वो पूरा एकदम सीधा यहाँ से कर रहा है, फट जा रहा है। कुछ भी खिला रही है सब वोमिट कर रही है। और इसका 9 मंथ के बाद एक तीसरा टीका भी लगता है, 2 टीका लग चुका है, तो वो भी नहीं लग रहा है, क्योंकि इसकी सर्दी जब तक ठीक नहीं होगी तब तक लगेगी नहीं। तो वो भी ठीक नहीं हो रहा है, सर्दी ठीक हुआ तभी लगेगा। तो बस इसके लिए ही टेंशन है, बाकी सब कुछ सही चल रहा है, अच्छे से रहते हैं, अच्छे से हम लोग एंजॉय करते हैं। बट रह के मायरा वोमिट करना स्टार्ट हो जाती है। तो प्लीज़ जैसा भी हो, अगर आपके लाइक किसी के साथ अगर ऐसा सिचुएशन आया है तो उसने कैसे ठीक किया है, प्लीज़ वो चीज़ कमेंट में बता देना हमें, ताकि वो चीज़ हम शेयर कर सकें और हम अपने ब्लॉग पे भी बता सकें, एंड अगर किसी के साथ हो उसे भी पता चले। तो गाइज़ आज का ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं कल अच्छे ब्लॉग के साथ या अच्छे कुछ कॉमेडी के साथ। तो बाय, टेक केयर, लव यू।